सो हे गाइस, स्वागत है आप लोगों को फिर से मेरे एक नए वीडियो में। थंबनेल और टाइटल देखिए आप लोगों को पता चल गया होगा कि हम किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। ज्यादातर अभी MI के फोन पर रिकॉर्डिंग का प्रॉब्लम आ रहा है। जब आप गेम खेलते वक्त रिकॉर्ड करते हो तो उस रिकॉर्ड पे डबल साउंड और इको आ जाता है। ठीक है, आज हम उसी प्रॉब्लम को सोल्व करने वाले हैं। ठीक है, वीडियो को एंड तक देखो और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। ये डबल साउंड और इको कैसे आता है इसके बारे में पहले बात करते हैं। ठीक है, आपने मोबाइल फेस टू फेस या डिलीवरी करके लिया होगा। ठीक है, जब आप उस मोबाइल को लेते हो, आपका मोबाइल किस टाइम पे लॉन्च हुआ है उसका डेट ज़्यादा हो चुका होता है। ठीक है, कहने का मतलब ये है कि दुकान वाले आप लोगों को लेट सेल कर रहे हैं। ठीक है, वो यूज़ तो नहीं करेंगे, लेकिन आप जब खरीदते हो ना तो उसका अपडेट आने लगा होता है। ठीक है, और आप लोग अपडेट कर देते हो तो उसके बाद थोड़े दिन के बाद वो आपसे अब डबल साउंड और इको फाल देना शुरू कर देता है। ठीक है, सो आज हम इसी बारे में सोल्व करेंगे कि आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि कैसे इसको सोल्व करना है। तो अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर दो और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। ठीक है, सो अब हम बढ़ते हैं सोल्यूशन की तरफ। गाइज, अब आप लोग सुन सकते हो कि अभी मेरा फर्स्ट मैं ट्रेनिंग पे जाके एक रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि मेरा ये रिकॉर्डिंग साउंड कैसा आ रहा है। सो आप लोग पहले ये आवाज़ सुन लो। ठीक है, सो गाइज ऐसा ही आवाज़ आ रहा है। ठीक है, डबल इको और डबल क्या मतलब अच्छा नहीं लग रहा है। सो आप लोगों को इधर गेम बूस्टर दे रहा होता है। ठीक है, आप लोगों को पहले गेम बूस्टर से क्लीन करना है। आप लोगों को ध्यान देना है मैं क्या बोल रहा हूँ। सबसे पहले आप लोगों को गेम खेलते वक्त पहले ही क्लीन कर देना है। ठीक है, 5, 6, 10 बार कर देना है और उसके बाद रिकॉर्ड करना है। ठीक है, और आप लोगों को रिकॉर्ड करते रहना है, नहीं रुकना है। आप लोग जितना भी खेलना चाहते हो पहले कर देना है। ठीक है, जितना भी होता है कर दो, पहले रिकॉर्ड जितना कर सकते हो। आप लोगों को कितना वीडियो चाहिए उतना रिकॉर्ड करते जाओ। ठीक है, सो मेरे अभी वीडियो रिकॉर्ड चालू कर दिया है। सो हम बाद में रिजल्ट देखेंगे क्या होता है। ठीक है, और मैं आप लोगों को एक ट्रिक भी कहूँगा कि मैंने कैसे इसे बनाया। ठीक है, सो गाइज आप सुन सकते हो कि ये मेरा आवाज़ थोड़ा डाउन हो गया है। ठीक है, थोड़ा अच्छा आ रहा है। तो हम फुल्ली ट्राई करेंगे कि ये कैसा होता है। आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि ये कैसा हुआ है। सो इसका रीज़न मैं बताने वाला हूँ। ठीक है, आप लोगों को गाइज सॉफ्टवेयर अपडेट पे सेटिंग पर चले जाना है। ठीक है, तो आप लोगों का नया अपडेट आया होगा लेकिन नोटिफिकेशन नहीं आया होगा। ठीक है, मेरा भी ऐसा ही हुआ था। सो मैंने एक अपडेट कर दिया है। ठीक है, आप लोगों को भी इधर अपडेट पे चले जाना है। ठीक है, तो अगर अपडेट आया है तो आप लोगों को अभी के अभी थोड़ा अच्छा होगा। ठीक है, अगर नहीं आया है तो मैंने पहले ही बता दिया कि आप लोगों को क्लीन करके रिकॉर्ड करना है। ठीक है, रिकॉर्ड करके क्लीन करना है। जैसे भी आप लोगों को रिकॉर्ड करके क्लीन करना है और रिकॉर्ड करते रहना है। ठीक है, और नहीं हुआ तो आप लोगों को अपडेट रुकना पड़ेगा। ठीक है, और फिर उसके बाद आप लोगों को पोको X3 Pro के वेबसाइट पे जाके आप लोगों को रिव्यू देना है। ठीक है, आप लोग कहेंगे कि दूसरे वाले रिव्यू देंगे फिर हो जाएगा, लेकिन एक पोको X3 Pro वाले कम है। ठीक है, MI वाले ज़्यादा है। अगर आप लोग जो भी हो वेबसाइट पर जाके आप लोगों को रिव्यू दे देना है। ठीक है, हमारा ऐसा हुआ है तो ऐसे कर देना आप लोगों को, उसके बाद हो जाएगा। ठीक है, और वरना नहीं हुआ तो आप लोग को अपडेट के लिए वेट करना है। चैनल पे नहीं हो तो गाइज लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। ठीक है, सो आपसे मिलते हैं दूसरे दिन, तब तक के लिए बाय।